आज है मेरा डे 2 व्लॉग में। मैं आज हूँ ट्रेन में गाइस, आपको दिखा सकता हूँ मैं ट्रेन में हूँ अभी हम सब बैठे हैं, मेरे पापा भी बैठे। ये है मेरा मामा जी जो मोबाइल चला रहे हैं, ये है मेरे पापा जो सो रहे हैं। अभी मेरी बहन आपको दूसरा ये है सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में देखना है, मैंने इसको भी बताया था। तो गाइस मैंने अभी चॉकलेट खाई थी, पल्स मुँह बहुत अच्छा हो रहा है। तो इधर मामा जी ने मोबाइल चलाना बंद कर दिया है, इनके पैर में कुछ हो चुका है, देख रहे हैं वो। इधर एक पंखा लगा हुआ है, इधर भी एक पंखा है, उधर भी एक पंखा है। इधर मामा जी चश्मा पहन रहे हैं और इधर पापा अभी भी सो रहे हैं। इधर फिर से मामा और उधर चलो आपको नीचे से बताते हैं। उधर है मेरे मामी जी, ये है कन्हैया भैया, ये है मेरा भैया जो मोबाइल में कुछ देख रहे हैं ट्रेन का। तो कि हम जा रहे हैं अभी जयपुर, बहुत मजा आने वाला है। उधर है वो क्या बोलते हैं, खींचने का रहता है जिससे ट्रेन ब्रेक मार देती है। और इधर लोग सो रहे हैं, पूरे लोग देख सकते हो आप। मतलब को नीचे से एक बार जाके तो बता दें। इसी तरह हम आपको बाहर का नज़ारा दिखाते हैं। अच्छा नज़ारा तो दिखा था क्या? अभी नजर सुबह हो रही है अभी अंदर रात को। इधर मेरे मामी जी बैठी, इधर फिर कन्हैया भी आ चुके हैं जो मोबाइल में गैलरी चला रहे हैं। और इधर मेरा भैया जो इसका देख रहा है। तो इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज की वीडियो के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।